खींचते ही उनकी रीढ़ की हड्डी में एक डिस्क फट गई और उसके ढाने से दो कशेरुकाओं के बीच एक नस दब गई। अचानक वह हिलडुल नहीं पा रही थी। उन्हें असहनीय दर्द होता रहा। अगले 2 साल तक वह बिस्तर पर पड़ी रही और उन्हें इतनी तेज दर्द निवारक दवाएं लेनी पड़ती थी कि उन्हें मतिभ्रम होने लगता था। लेकिन अंततः डॉक्टरों ने उनकी रीढ़ की हड्डी के चारों ओर इलास्टिक का पिंजरा लगाया, जिससे दबी हुई नस पर दबाव कम हो गया और 1 सप्ताह के भीतर वह फिर से चलने लगी और छींकों को रोकने लगी।